हेलो नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का हमारे इस यूट्यूब चैनल साहनी कंस्ट्रक्शन में। तो आज आपको मैं बताने वाला हूँ कॉलम के स्टार्टर के बारे में, जो कि इस टाइम आपको दिख रहा होगा सामने। ठीक है फ्रेंड, तो ये देखिए, यहाँ पे हम किसी भी कॉलम को फिलअप करने से पहले हम यहाँ पर एक स्टार्टर लगाते हैं। जैसे कि आपको दिख रहा होगा इस टाइम ये स्टार्टर लग चुका है, जो कि 12 इंच बाई 18 इंच का स्टार्टर है। हमने प्रॉपर तरीके से फिलअप कर दिया। इसके थोड़ी देर सूखने के बाद इसे हम जो है निकाल लेंगे। ठीक है ना। इससे होता क्या है कि हमको एक स्टार्टिंग पॉइंट मिल जाता है, और यहाँ से जो भी हम उसके प्लेट्स लगाएंगे कॉलम्स के, लगाने थोड़े से आसान होते हैं और बिल्कुल सीधे लगते हैं। कोई आप प्रॉपर देखिए कवर यहाँ पर देखिए चारों साइड से आपको मिल रहा होगा। 1.5 इंच कवर मैंने चारों साइड से यहाँ पर प्रॉपर तरीके से स्टार्टर से ही ले लिया है। तो यहाँ से जो है कि आसान होता है कवर लेना किसी भी कॉलम का। तो इसी तरीके से देखिए यहाँ पर नीचे प्लिंथ बीम, यहाँ पर देखिए इस बिल्डिंग्स का जो प्लिंथ बीम यहाँ पे डाला हुआ है, प्लिंथ बीम के ऊपर जो फर्श का लेवल के ऊपर से हम यहाँ से स्टार्ट करने जा रहे हैं बिल्डिंग्स को। तो ये मैं आपको बताने वाला था इस स्टार्टर का क्या फंक्शन है। मेन मोटिव है कि एक हमको प्रॉपर डायमेंशन मिल जाती है। हम ये अंदर से इस कॉलम से उस कॉलम के फेस के बीच में कितना डिस्टेंस है हम वो एक मेज़रमेंट कर लेते हैं। इसके अलावा हमें कवर मिल जाता है। इसके अलावा हम किसी भी फर्मा को या फिर किसी भी कॉलम को सेट करना आसान हो जाता है। तो इसी तरीके से हम सारा स्टार्टर हम भरते हैं। जितने दिखाता हूँ मैं आपको इस साइड पे काफ़ी स्टार्टर में भरा हुआ है। ये देख सकते हैं कि यहाँ पे स्टार्टर भरा हुआ है, इसका मैंने वो खोल भी लिया। ठीक है, इसके साथ आगे दिखाता हूँ। ये देख सकते हैं स्टार्टर। ठीक है फ्रेंड्स, ये हमारे पास छोटा स्टार्टर है 12x12 का। 12x12 का स्टार्टर ये हमारे पास लगा हुआ है, देख सकते हैं प्रॉपर 1.5 इंच की प्रॉपर तेज कवर हमने यहाँ पे ली हुई है चारों साइड से। ठीक है फ्रेंड्स, तो आज की वीडियो के अपडेट फ्रेंड्स यही था। मुझे उम्मीद है वीडियो आपको पसंद आएगा। यदि वीडियो पसंद आ रहा है प्लीज़ हमारे वीडियो को लाइक कीजिए, अपने फ्रेंड के साथ शेयर कीजिए। ठीक है ना। और इसी तरीके से हमारे चैनल पे बने रहिए, सब्सक्राइब कीजिए। आगे इस तरीके से आपको बहुत सारी नई नई चीज़ें इस साइट पे जो भी काम हो रही है आपको दिखाया जाए। थैंक यू फॉर वॉचिंग। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।